क्यों ना अगर इस बड़े भोंपू को हम लोग फिट करते एक डीजल इंजन में। आपको पता है डीजल इंजन जो है ना, अगर सिंगल सिलेंडर हो तो बहुत तेज आवाज करता है, खट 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 खट। तो आज हम इस बड़े भोंपू को फिट करने वाले हैं हमारे इस डीजल इंजन वाले इलेक्ट्रिक जनरेटर में। तो फटाफट से शुरू करते और देखते हैं कि जो आवाज है वो इसको लगाने के बाद में कितनी बढ़ती है। मुझे उम्मीद है कि आवाज जो है वो बहुत ही ज्यादा लाउड होने वाली है। तो फटाफट से शुरू करते हैं। आप लोग इस वीडियो के लिए नीचे जो लाइक का बटन है वो जरूर से दबा दीजिए। दोस्तों सबसे पहले तो आपको हमारे इस डीजल इंजन की नेचुरल साउंड सुना देते हैं इसके साइलेंसर के साथ में। ये जो है इसका साइलेंसर है, देखो ये जो ब्लैक वाला पोर्शन है ना, ये आवाज को कम करता है। तो यहाँ पर इसका ये जो हैंडल है इसको घुमाना है और क्लच को डाउन कर दूंगा तो ये स्टार्ट हो जाएगा। और आप लोग इसकी जो नेचुरल आवाज है वो सुन सकते हो। तो भाई अब जो है सबसे पहले तो आपको इसकी आवाज सुनाता है बिना इसके साइलेंसर के, जो कि ऑब्वियसली बहुत तेज होने वाली है बिना साइलेंसर के। ओबे ये तो गर्म है, ओए ये तो गर्म हो गया यार, इसको खोलना पड़ेगा। मैंने इसको खोल लिया है और कपड़ा भी काला हो गया और मेरे हाथ भी काले हो गए। और ये जो साइलेंसर है, अबे कितना अंदर है। तो गाइस ये जो साइलेंसर है यहाँ पर आपके सामने बाहर आ चुका है, ठीक है। ये है हमारे इस डीजल इंजन का साइलेंसर। अब ये जो ठंडा हो चुका है तो अब इसको स्टार्ट करते हैं। जरा हैंडल मारना है इसमें, थोड़े हाँ। तो भाई साहब इसका जो साउंड है बिना इसके साइलेंसर के वो बहुत ज़्यादा तेज है। मतलब खट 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 होने लग रहा है और सीधा कानों में चुभता है, ठीक है। तो अब लगाते हैं इसमें हमारा ये भोंपू, ये बड़े साइज का लाउड स्पीकर वाला भोंपू, और इसको सीधा इसमें घुसा दे क्या। तो गाइज यहाँ पर अंदर मैंने एक छोटा सा पीस लगा करके इसको लगा दिया है और अब आप लोग देखो कि ये तैयार है धमाकेदार साउंड देने के लिए। तो अब इसको करते हैं स्टार्ट। ओ भाई साहब इधर आओ, हाँ इधर आओ। यहाँ पर तो गाइस यहाँ पर हमारे कान के जो अंदर पंजर हैं वो हिल चुके हैं। हम इसको इस साइड से सुन रहे हैं ना, तो फिर भी इतना तेज नहीं लग रहा, लेकिन जैसे ही हम यहाँ पर आते हैं इसके सामने, तो ऐसे आवाज आती है जैसे कहीं पर बम फट रहे हो।
और कंटिन्यूअसली फट रहे हो। इतना ज्यादा लाउड साउंड आता है। तो गाइस अगर आपको मजा आया ये वीडियो देखने में, इस एक्सपेरिमेंट में, तो इसके लिए जो लाइक का बटन है वो दबाना जरूर से बनता है। मेरा तो जो दिमाग है वो थोड़ा सा भी हैंग हो रखा है इसका खट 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 सुन के। चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही और मस्त मस्त वीडियोस के लिए। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।